Good morning, students. Open your English book, page number 13. आज हम रीड करेंगे साउंड ऑफ AD एड. ओके, BAD बैड, DAD डैड, MAD मैड, SAD सैड, HAD हैड. ओके, रीड अलाउड. यहाँ पे जो रेड कलर के हाईलाइट किए गए हैं आपने उन्हें अच्छे से रीड करना है. ओके, देखो, माई डैड सेज माई हेयर आर बैड. यहाँ पे कौन कौन से दिए गए हैं? DAD डैड एंड BAD बैड. नेक्स्ट लाइन देखो, ही मेक्स मी फील सो सैड. इस लाइन में कौन सा वर्ड दिया गया है? SAD सैड. नेक्स्ट, बट देन he said I had no hair. इसमें HAD had, which really made me mad. यहाँ पे MAD mad, because if I have no hair, इस लाइन में कोई भी नहीं दिया गया. How they can be bad? BAD bad. ओके, तो आपने इन्हें अच्छे से रिवाइज करना है. नेक्स्ट देखो, write the missing letter, fill the gap with A and read aloud. यहाँ पे आपने कौन सा लेटर लिखना है? A. ओके, देखो, BAD बैड आपने पिक्चर देखनी है और आपने उनका जो राइट वर्ड जो मिसिंग है उसे आपने यहाँ पे लिखना है. तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे? A. BAD बैड. नेक्स्ट, DAD डैड, MAD मैड, SAD सैड. ओके स्टूडेंट, आपने इन्हें अच्छे से रीड करना है. ओके.